لمحے لمحے کی سیاست پہ نظر رکھتے ہیں، ہم سے دیوانے بھی دنیا کی خبر رکھتے ہیں، اتنے ناداں بھی نہیں ہم کہ بھٹک کر رہ جائیں، کوئی منزل نہ صحیح راہ گزر رکھتے ہیں۔ مار ہی ڈالے جو بے موت یہ دنیا وہ ہے، مار ہی ڈالے جو بے موت یہ دنیا وہ ہے، ہم جو زندہ ہیں تو جینے کا ہنر رکھتے ہیں۔ اس قدر ہم سے تغافل بھی نہ برتو صاحب، ہم بھی کچھ اپنی دعاؤں میں اثر رکھتے ہیں۔ آج کے اس کارکرم میں، اور یہ ون آف دا بیسٹ انسٹیٹیوٹس ان دا ورلڈ، اس کے اس پروگرام میں، فیلسٹیشن یا اوارڈ گیونگ پروگرام میں، آپ کے گریجویشن کے پروگرام میں، آپ کے فیئرویل یا ویلفیئر کے اس پروگرام میں، آپ کی اینڈ آف دا اسٹڈیز اور بگننگ آف دا کیریئر کے اس پروگرام میں، سب سے پہلے میں ان پنکتیوں کو سیدھے سادھے روپ میں آپ کے سامنے پیش کرنے سے پہلے میں بہت بہت بدھائی دینا چاہوں گا ود دا گریٹ شیام بینیگل جی کو، وسرن جی کو، چینا گھائی سے لے کے، روی گپتا جی سے لے کے، انسٹیٹیوٹس کے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں اور جتنے پروفیسرس ہیں، جتنے ٹیچرس ہیں اور جتنے ٹرینرس ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت ہی بہترین دوست، یا آج اگر کہوں کہ پورے ہندوستان میں یا فلم انڈسٹری میں، فلموں میں اس سے بڑھیا دوست میرا کوئی نہیں ہو سکتا ہے، جس مجھ سے بھلے ہی سینئر ہوں انسٹیٹیوٹ میں، لیکن ان کے گروتھ کو میں نے دیکھا ہے، انہوں نے دیکھا ہے، لیکن ان کے گروتھ کو میں نے بھی دیکھا ہے، اور جس گروتھ کو دیکھا ہے، اس کے ٹاپک پہ آنے سے پہلے میں سب سے پہلے بدھائی دینا چاہوں گا، پرنام کرنا چاہوں گا، آبھار پرکٹ کرنا چاہوں گا این انسٹیٹیوشن کال سبھاش گھئی کو۔ سبھاش گھئی نے یہ انسٹیٹیوٹ دے کر خود اپنے آپ کو انسٹیٹیوشن میں بدل دیا۔ یہ 2 سال سینئر تھے، عمر میں تو بہت سال سینئر ہوں گے، اس میں دو رائے نہیں ہے، لیکن بہت ہی بڑھیا دوست، یعنی صحیح معنی میرے سٹرگل کے زمانے کے، بہت ساری اچھی اچھی چیزیں سیکھی ہیں میں نے سبھاش گھئی سے، اور کچھ بری باتیں بھی میں نے ان سے ہی سیکھی ہیں، یہی مجھے ٹرین کیا کرتے تھے۔ سوشل لائف میں رومانس کا کہاں ذکر کر رہا ہوں، بہت ساری چیزیں میں نے ان سے سیکھی ہیں، اور یہ اپنے آپ کو اتنا اسٹیبلش کرنے کے بعد، اتنا بڑا بنانے کے بعد، ایک انسٹیٹیوشن میں اپنے آپ کو بدل دینے کے باوجود، یہ بہت کچھ کر سکتے تھے، یہ راشن کی دکان بھی کھول سکتے تھے، آئس کریم کی فیکٹری بھی کھول سکتے تھے، بڑے بڑے کارپوریٹ ہاؤسز چلاتے ہوئے کیا کیا نہیں کر سکتے تھے یہ، لیکن انہوں نے نکلنے کے بعد ینگر جنریشن کا سوچا، فیوچر جنریشن کا سوچا، اور انہوں نے ساری انرجی، پونجی، طاقت اور ٹیلنٹ جھونک دیا لوگوں کو ٹرین کرنے کے لیے، فلمکار کو آگے بڑھانے کے لیے۔ یہ بہت ہی سراہنیہ ہے، پرشنسنیہ ہے اور انوکرنیہ ہے۔ صحیح معنوں میں سبھاش گھئی ایک رول ماڈل بن کر سامنے ابھر کر آئے۔ تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس اینڈ اٹ واز اے ونڈرفل ایوننگ۔ As usual, you know, every year we hold this convocation, and you know the importance of Visnu Board, the educational philosophy of Visnu Boards, the movement of Visnu Boards, needless to say anything. But the special day today is definitely because of the two legends we have honored, Maestro Awards. One is Mr. Shyam Benegal, the legendary filmmaker, and my friend and a superstar and legend actor, Mr. Shatrughan Sinha. And I know that you would like to talk to him more than me. No, this is your occasion.
But this is a very academic moment. Yes. For the students, where the students are excited to enter into a media industry after graduation. And we are very much sure about this. At least we do not know that how much we grow them, but we know one that we grow them as a person, as a human, as a disciplined person. This is the first philosophy we see to it, that they become better person, an intelligent person, to grow and groom their talent. Because 2 saal mein, 3 saal mein kuch nahi hota hai, zindagi mein humko 15-15 saal lage samajhne ke liye ki aage kaam kaise karna hai. You see? And I'm very thankful to Mr. Sinha, you are here. And thank you, Meghnad, for taking forward this Slingwood in such a brilliant manner and with such a discipline. I'm proud of my daughter, I would say. Any question, please do ask. Sir, Film Institute hai, filmon ki baat kar rahe hain. Filmon You see, the knowledge and information have grown beyond limit. What we had knowledge in 80s, 90s or 70s, you see, we have books, other teachers, other elders to teach us. But today, younger children, we see that they already are full of knowledge and information through the net, the social media. So this is total different generation. But what we share with them, ki children, you have a knowledge, you have information. What you don't have is an experience. So we share as a mentor our experience. We share our experience to them, ki, you know, how you have to go towards the goal and how you should groom yourself, your talent or your wisdom and your other qualities more than the knowledge and information. Because abhi to knowledge information ka competition common ho gaya with all those generation in numbers over there. So what we try to groom them as an artist, as a technician, that is our philosophy. Shatrughan sir, नहीं कंपटीशन तो है कंपटीशन दिनों दिन बढ़ता जाएगा और उसमें जब वेन गोइंग की वजह से कंफर्ट लेवल होगा वो आगे बढ़ेगा लेकिन आजकल बहुत कम मौके होते हैं जो न्यू कॉमर्स को मिलते हैं कि ज़्यादातर यू नो कि जो इंडस्ट्री के अंदर से ही जो टैलेंट आता है वो बहुत ही आसानी से उन्हें मौके मिलते हैं ये कहने की बात है ये पहले भी होता था आज भी हो रहा है आगे भी होगा अगर जो अल्टीमेटली किसी का टिकना किसी का ठहरना किसी का आगे बढ़ना पूरे देश की जनता के ऊपर निर्भर करेगा न ऑडियंस के ऊपर कटिंग अक्रॉस द स्टेट्स सिर्फ बिहार से और यूपी से होने से नहीं काम चलेगा पूरे देश के लोगों को अगर पसंद आएगा आपने कितने स्टार सन्स को फिल्म मेकर सन्स को देखा है जो आए हैं बहुत अच्छा किया है और कई लोगों ने अच्छा नहीं भी किया है जो आए और उसके बाद फ्राइडे नाइट के बाद गायब भी हो गए अल्टीमेटली उसको फ्राइडे नाइट के बाद जो है वो ऑडियंस ही उसका फैसला करती है इसलिए अगर बुरा नहीं अगर हमारे घर से हमारे बच्चे अगर आ रहे हैं इसमें जिनके अंदर एप्टीट्यूड है टैलेंट है तो उनको रोकने का हमारा कोई हक नहीं बनता है पर इसका मतलब ये नहीं कि जो बाहर से अच्छे लड़के आ रहे हैं हम उनके कॉस्ट पे उनकी कीमत पैसा कर रहे हैं ऐसा नहीं है बाहर के भी साथ आते हैं हमारे घर के भी आते हैं लेकिन वो मेहनत करके उनका टैलेंट क्या है उनके अंदर जुनून क्या है पैशन क्या है वो रिजल्ट क्या दे रहे हैं और वो ऑडियंस कैसे एक्सेप्ट कर रही है इन सारी चीज़ों को मिला कर चल रहा है और चलता रहेगा किस चीज को लेके हाँ देखिए मैं आपको ये बात बिल्कुल बता दूं कि ये दो बंदे तो आपके सामने बैठे हैं 40 साल से जो किसी भी फिल्म फैमिली के नहीं थे ये फिल्म इंडस्ट्री में सबसे खूबसूरत बात यह है कि इसमें जात पात धर्म परिवार कुछ नहीं है सिर्फ टैलेंट का कंपटीशन है उनके भी बच्चे जो हैं बहुत टैलेंटेड हैं तो आ जाते हैं अगर नहीं है तो रह जाते हैं और देश के भी जितने बच्चे हैं टैलेंटेड हैं वो आ जाते हैं चाहे दिल्ली से हों या पटना से हों या उधर से हों कंपटीशन जो है इस सबसे खूबसूरती फिल्म इंडस्ट्री की यही है कि इसमें कुछ भी नहीं चलता है सिवाय टैलेंट के और मेरिट्स के मैं भी एक बात ऐड करना चाहूँगी कि जब हमने विस्लिंग वुड्स का सोचा एक विजन बनाया कि विस्लिंग वुड्स खोलना क्यों है हमें तो तब पापा ने यही कहा था
कि जब मैं आया था विस्लिंग बॉम्बे में, मुंबई में कोई प्लेटफॉर्म नहीं था हमारे जैसे लोगों के लिए, तो विस्लिंग वुड्स का आना एक बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, क्योंकि हम उन बच्चों को भी प्लेटफॉर्म दे रहे हैं, उन बच्चों को भी जो आप गॉड फादर कहते हैं इंडस्ट्री में, उनको विस्लिंग वुड्स का प्लेटफॉर्म मिल रहा है जिससे वो आगे बढ़ सकते हैं। तो हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत अच्छा कर रहे हैं और बड़े बड़े कंपनीज के साथ काम कर रहे हैं, उनको चांसेस मिल रहे हैं और सब साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता नहीं है कि ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा है, बढ़ाया जा रहा है, बट आई फील विस्लिंग वुड्स का एक एडवांटेज ये है कि हम उन बच्चों को प्लेटफॉर्म दे सकते हैं जिनका कोई फिल्म कनेक्शन नहीं और इंडस्ट्री से कनेक्ट रहता है उनको। जी, होल इंडस्ट्री कम हियर एंड टीच देम। तो फिल्म इंडस्ट्री के जितने भी वेटरन हैं, एक्सपर्ट्स हैं, और बच्चों का कनेक्ट में ही सीख लेते हैं अपने माँ बाप से एक अच्छी अच्छी बातें, अच्छे गुण, ये उनके पास प्लस पॉइंट तो ज़रूर है, लेकिन आखिर में जो ठहरते हैं वो कंपटीशन में ही ठहरते हैं। अपॉर्चुनिटीज़ उनको जल्दी मिल सकते हैं, लेकिन फाइनली कौन ठहरता है वो तो कंपटीशन है, मेरिट है। इनकी बात को, तुम्हारी बात को, इनकी बात को अगर समअप कर सकूँ एक दो सेंटेंस में, तो यहाँ पे कलर ऑफ सक्सेस एक्सेप्टेबल है बिल्कुल, और स्मेल ऑफ फेलियर, चाहे कहीं से भी आए, किसी क्वार्टर है, जो आदमी फेलियर है, सो कॉल्ड फेलियर, उसका एक्सेप्टेंस नहीं है। कलर ऑफ सक्सेस चाहे जहाँ से आ जाए, तिब्बत से आ जाए, कि आपको टिम्बकटू से आ जाए, कि डैनी डंजोम्बा डंजोम्पा है, कि मिथुन चक्रवर्ती है, कि शत्रुघ्न सिन्हा है, कि अमिताभ बच्चन है, अगर इनकी कहानी में सक्सेस लगता है तो परिवार से आए, कि परिवार, हालांकि हम लोग परिवार से नहीं आए हैं कोई, लेकिन आए हैं नहीं आए वो मैटर नहीं करता, अंतिम में टैलेंट बोलता है, जो कह रहे हैं टैलेंट। मैं जानना चाहूँगी कि आज के वक्त में डिजिटल वर्ल्ड है और सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे ट्रोलिंग बहुत होती है, किस तरीके से आप इसको देखते हैं? आज ही इरफान पठान ने अपनी वाइफ के साथ अपनी पिक्चर डाली थी जिसको काफी लोगों ने ट्रोल किया ये कह के कि ये गैर इस्लामिक है। क्या अपनी पिक्चर्स डालना या अपनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जिसे हम कहते हैं उस पर रोक लगाना किस हद तक सही या गलत? देखिए, सामाजिक बर्ताव को, व्यवहार को पर टिप्पणी हम नहीं कर सकते, क्योंकि ये देश 125 करोड़ का देश है और विभिन्न विभिन्न लोग, जातियाँ, धर्म, रीति रिवाज, अपने इंडिविजुअल्स लेवल हैं, स्टाइल हैं, एक्सप्रेशंस के, इंटरेक्शन के। आप हर एक पर टिप्पणी करने लगेंगे तो आप खुद भी अपने आप को ग्रोथ नहीं कर सकेंगे। तो बेहतर है कि हम हर एक को अलग तरीके से जीने दें और हम खुद जितने सुंदर से तरीके से जी सकते हैं वो जिए। टिप्पणी करना कोई एक अच्छी बात नहीं। नहीं जी, ठीक कहा सुभाष घे ने, जो कहा बिल्कुल ठीक कहा, जियो और जीने दो जी। लेकिन आपने जो बात की, मैं ट्वीट करता हूँ डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज़ पे, बहुत सारे ट्रोल्स आते हैं, कई पेड होते हैं, कई चमचेज होते हैं, कई सिखाए हुए होते हैं, कई भेजे हुए होते हैं, कई जेन्यून भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर वो होते हैं जो फिक्स किए हुए होते हैं और वो करते हैं, आपको गालियाँ देते हैं, तरह तरह की बातें, मुझको हो, कि अनुपम खेर को, कि इनको हो, कि यहाँ तक रवीश को भी करते हैं और बाकी आप लोग भी कुछ शायद करते होंगे। तो लेकिन बेस्ट तरीका इसका यही है कि वो जो आपको गालियाँ दे रहे हैं उसको पढ़ो ही मत, देखो ही मत, हो सके तो उसको ब्लॉक करते जाओ और आगे बढ़ते जाओ। Since a couple of years, and it has been very prevalent that there's certain amount of, it's said that there's certain amount of racism prevalent in the industry, mm-hmm. and people are being, and this is not, many actors have cited a couple of examples. So we talk about advertisements showing, defining or stereotyping beauty in a certain way. Not only that, now even Nawazuddin Siddiqui, who is known for his talent, has recently tweeted about the same issue. So what's your take on it? Aapko kya lagta hai? ये तो एक विभिन्न विचार हैं, किसी को किसी तरह के नज़र आता है, पर ये आज से थोड़ी है। मैं तो जब से जन्म लिया है तब से मैं सुन रहा हूँ ये बात, कभी काला कभी गोरा, कभी सावला कभी गारा कभी गोरा, ये तो चलता रहता है। लेकिन कुछ सेक्शन ऑफ लोग जो है ना, थोड़े से ही लोग हैं जो तो इसके ऊपर कभी टिप्पणी कर देते हैं, मजाक कर देते हैं, हास्यास्पद हो जाते हैं, लेकिन कोई आम जनता अगर आप देखें और तो सभी लोग देखें, वो कभी भी टिप्पणी नहीं करेंगे इस बात पे, कभी भी इस पे कमेंट नहीं करेंगे। उनके लिए एक अच्छा इंसान और बुरा इंसान दो ही लोग हैं, काला गोरा पीछा पीला वीला कुछ नहीं है। But, sir, film industry में, is it really prevalent? Because of that, काफी talent को मौका नहीं मिलता? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। हमने तो कभी सोचा नहीं कि जब हमने किसी आर्टिस्ट को मैं लूँ और किसी के बाद एक्ट्रेस को या टेक्नीशियंस को, तो मैंने कभी नहीं देखा कि ये कौन सी जाति से है, कौन से रंग से है। वो है तो है, वो चाहिए तो चाहिए, वो एक्टर है मेरे लिए, वो टैलेंट है मेरे लिए। एक लाइन में ऐड कर दूं इस पे, पहले हम मीडिया के अपने दोस्तों से भी अपील करते हैं कि काला गोरा का जिक्र जो किया है,
फेयर एंड लवली और तरह तरह के ऐड चलते हैं और तरह तरह की बातें चलती हैं, मीडिया को भी बंद करना चाहिए। हमारे फ्रेंड से अपील है, वो आता है एक मीडिया एक ऐड देखता हूँ कि एक लड़की है और वो थोड़ी गोरी नहीं है, तो सामने कोई लड़का दूसरी लड़की खड़ा ऐसे करता है कि कहाँ है, बाद में रो रही है, फिर अपने बहन उससे दोनों खूबसूरत लड़कियाँ। अब इस तरह का ऐड नहीं आना चाहिए, ये आप डिमोलाइज करता है, ये गलत संदेश देता है। इसे उसको मीडिया से भी अपील करते हैं, ऐसा मत कीजिए। और फिल्मों में जैसे सुभाष गिरी ने कहा, बिल्कुल ठीक कहा, यहाँ पे अगर आप अच्छा कर रहे हैं तो आप नसरुद्दीन शाह भी चलेंगे, ओम पुरी भी चलेंगे, शत्रुघ्न सिन्हा भी चलेंगे, अमिताभ बच्चन भी चलेंगे। मैं तो अमिताभ बच्चन का स्ट्रगल डेज का दोस्त हूँ, हम लोग सब हैं, हम देखते थे तो क्या क्या कहते थे उनके बारे में, या मेरे बारे में क्या क्या कहते थे। डैनी डेंजोंगपा भी चलेगा अगर आपका टैलेंट है, और जो हमने कहा कलर ऑफ सक्सेस है, तो सब आपको सर आंखों में बिठाएंगे।